हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे चेस्टन कोल्ड टेबलेट के बारे में। चेस्टन कोल्ड टेबलेट सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया हुआ एक प्रोडक्ट है जिसका इस्तेमाल सर्दी, जुकाम, बुखार तथा खांसी में किया जाता है। कंपोजिशन की अगर बात करी जाए तो इसमें पैरासीटामोल, फेनाइलेफ्रिन, कैफीन तथा डाइफेनिरामाइन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है।